चलो दोस्तों देखते हैं आखिर किस देश का टेप सबसे मजबूत है। तो सबसे पहले ये पागल लड़का जापान का टेप लेकर उसे स्विमिंग पूल के चारों तरफ चिपकाकर जैसे ही उस पर जंप लगाता है तो जापान का टेप तुरंत फट जाता है। और अब बारी आता है पाकिस्तान के टेप। तो ये पागल लड़का पाकिस्तान का भी टेप लेकर उसे स्विमिंग पूल के चारों तरफ फैलाकर जैसे ही उस पर जंप करता है तो पाकिस्तान के भी टेप का धज्जियां उड़ जाता है और इंडिया के टेप को चैलेंज कर देता है। क्या दोस्तों सच में आज इंडिया का टेप जापान पाकिस्तान के टेप को पीछे छोड़ पाएगा या आज इंडिया के टेप का नाक कट जाएगा? उसे देखने से पहले दोस्तों अगर आप इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करते हो तो आपको रास्ते में एक सोने का चैन मिलेगा। तो प्लीज फटाफट सभी लोग लाइक सब्सक्राइब करो और कमेंट में अपना नाम भी लिख दो। और लास्ट में दोस्तों ये पागल लड़का जैसे ही इंडिया के टेप के ऊपर जंप लगाता है तो इंडिया का भी टेप फट जाता है।